माँ से कह रहा है कि माँ, जब से तूने मुझे अपनाया है मैं बड़ी मस्ती में रहता हूं। वो बेटा कह रहा है अपनी माँ से कि माँ, जब से तूने मेरा हाथ पकड़ा है, जब से तुमने मेरा हाथ पकड़ा है मैं बड़ी मस्ती में रहता हूं, किसी चीज का दुख नहीं है माँ। मैं दर बदर भटक रहा था और तुमने मुझे सहारा दिया। और बड़ा ही प्यारा भजन है, अगर भजन अच्छा लगे तो गाने का प्रयास कीजिएगा और मीठी मीठी ताली के साथ। कैसे? मैं बड़ी मस्ती में हूँ, मैं बड़ी मस्ती में हूँ, वो बेटा कह रहे अपनी माँ से कि मैं बड़ी मस्ती में हूँ माँ, मैं बड़ी मस्ती में हूँ। तूने पकड़ा हाथ मेरा, मैं बड़ी मस्ती में हूँ। तूने पकड़ा हाथ मेरा, मैं बड़ी मस्ती में हूँ। किसने हाथ पकड़ा है? सबका हाथ किसने पकड़ा है? और अभी नहीं पकड़ा है। तो आइए, बड़ा प्यारा दरबार लगा है, अपनी माँ को अपना हाथ देंगे, दे दीजिएगा अपना हाथ, सबको अपनी माँ को देंगे, ना दीजिएगा। जो भी माँ को मानते हैं दोनों हाथ पर, बोली सिर वाली मैया की। देखिए कितने आदमी सब देने वाले हैं, और जो देने वाले हैं माँ हाथ लेगी नहीं। अगर माँ ने हाथ पकड़ लिया तो आपकी नैया पार है, आपकी जिंदगी संवर जाएगी, जिसके लिए आप तरफ रहे सब कुछ मिल जाएगा। एक बार जोरदार जयकारा, बोली शेर वाली मैया की, बोली चाचा दरबार की, और ताली बजा देना। कैसे? मैं बड़ी मस्ती में हूँ माँ, मैं बड़ी मस्ती में हूँ, मैं बड़ी मस्ती में हूँ माँ, मैं बड़ी मस्ती में हूँ। तूने पकड़ा, तूने पकड़ा, तूने पकड़ा मेरा, मैं बड़ी मस्ती में हूँ। तूने पकड़ा मेरा, मैं बड़ी मस्ती, मैं बड़ी मस्ती में हूँ, मैं बड़ी मस्ती में हूँ, मैं बड़ी मस्ती में हूँ, मैं बड़ी मस्ती में हूँ। किसने पकड़ा हाथ? किसने? अरे बाप, माँ बोलने भी इतना। एक बार जोरदार जयकारा, बोली शेर वाली मैया की, और ताली बजा दो। कैसे? तूने पकड़ा, तूने पकड़ा, तूने पकड़ा हाथ मेरा, मैं बड़ी मस्ती में हूँ। तूने पकड़ा हाथ सबका, सब बड़ी मस्ती में है। माँ से सबों का कहना है कि माँ, तूने जिनकी जिंदगी
बर्बाद हो रही है, जिनका नैया डगमगा रहा है, जिनके पास किसी चीज का सहारा नहीं। माँ, अगर जिसने भी तुमको दिल से पुकारा है, जिसने भी तुमको दिल से पुकारा है, तुम उस समय दौड़ी आई हो माँ। और वो भक्त भी अपनी माँ से कह रहा है, कैसे कि बेसहारों का सहारा, दीनों की तुम नाथ हो, बेसहारों का सहारा, दीनों की तुम नाथ हो, कर लिया विश्वास तेरा। किनका विश्वास कर लिया? किनका? कर लिया विश्वास तेरा, मैं बड़ी मस्ती में हूँ। ये मैं कह रहा हूँ, आप लोग भी करिए। कैसे दोनों ऊपर बोली शिव वाली मैया की, बोली सच्चे दरबार की, और ताली बजाते थे। कैसे? बेसहारों का सहारा, नाथ की तुम नाथ हो, नाथों की तुम नाथ हो, बेसहारों का सहारा, नाथों की तुम नाथ हो। कर लिया विश्वास तेरा, मैं बड़ी कर लिया विश्वास तेरा, मैं बड़ी मस्ती में हूँ, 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 मैं बड़ी मस्ती में हूँ। कौन कौन मस्ती में है? दोनों हाथ ऊपर करेंगे। चाचा आप लोग भी पीछे वाले, अरे मस्ती मिलेगा, चिंता मत कीजिए। इसके बाद अगर हम चले जाएंगे तो फिर मस्ती मिलेगा। एक बार दोनों हाथ ऊपर करेंगे, बोले सिर वाली मैया की, और सबको एक ताली बजाई। कैसे? तूने पकड़ा, तूने पकड़ा, तूने पकड़ा हाथ मेरा, मैं बड़ी मस्ती में हूँ। तूने पकड़ा हाथ मेरा, मैं बड़ी मस्ती में हूँ। ताली बजा के रास आया दरमा तेरा, की रास आया दरमा तेरा, कि मैं बड़ी मस्ती कि माँ मुझे किसी कोई भी चीज रास नहीं आया। जब मैं दर बदर भटक रहा था, जिसमें मैं ठोकर खा रहा था माँ, कोई साथ देने वाला नहीं था। और साथ जब ठोकर लगेगा आप लोगों को, आप जिस समय आप किसी को पुकारिएगा तो नहीं आएगा। अगर आप विश्वास है माँ पे तो एक बार दिल से पुकार के देखिएगा, शायद आप लोग भी अनुभव किए होंगे। जब भी किसी चीज का कष्ट होता है तो एक बार बोल देते हैं माँ क्या भूल हुई जो आप इस तरह नाराज हो गए। माँ प्लीज अगर गलती हुआ है तो मुझे माफ करो माँ, और मुझे इस संकट से दूर करो। इसलिए वो भक्त अपनी माँ से कैसे कि खूब भटका खूब आई खूब
देखो, आप लोग सोच रहे हो कि बार बार हाथ उठाने के लिए बोल रहे हैं, हाथ दर्द नहीं करेगा मेरा, आप लोग बोलते हो। चाची आज जागरण है, सबको जगा के रखना है। अगर जिसने भी हाथ नहीं उठाया तो बुझिए वो नींद में, उसको नींद आ गया है। जिसको जो हाथ नहीं खड़ा है उनके लिए बोल वाली मैया की, सच्चे दरबार की, और ताली बजा दो कैसे। तूने पकड़ा तूने पकड़ा तूने पकड़ा हाथ मेरा, मत दिए तूने पकड़ा हाथ मेरा, मत दिए।